फ्रूट्स विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स और फाइबर का ज़रिया तो हैं ही, मगर साथ में ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी बहुत मजबूती फराहम करते हैं, जिसकी वजह से हम सर्दियों में होने वाले बहुत सारे मसाइल से बच सकते हैं। फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सर्दी का बुखार, सीने की जकड़न, सर्दी से होने वाले जिस्म के दर्द, इन तमाम में ऐसे कौन से ख़ास फ्रूट्स हैं जो हमें ज़्यादा खाने चाहिए? आज की वीडियो में हम उन्हीं के मुतालिक बात करेंगे। सेहत, ब्यूटी टिप्स और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको हर नई अपलोड की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वो तमाम फ्रूट्स जो हमें सर्दी में होने वाले बैक्टीरियल या वायरल इश्यूज से बचा सकते हैं, इन फ्रूट्स की लिस्ट में सबसे अहम फ्रूट है पाइनएप्पल। अनानास के अंदर मौजूद एक ख़ास एंजाइम ब्रोमेलिन खांसी और बलगम दोनों का हल है। ये बैक्टीरियाज को भी मारता है। अनानास का जूस गले को आराम देता है। इसके साथ साथ ये गले की सोजिश यानी इन्फ्लेमेशन को भी ख़त्म करने का काम करता है। ये सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी को भी ख़त्म करता है। अनानास का जूस सांस से मुतल्लिक बीमारियों के हल के लिए भी बहुत मुफीद है। सांस लेने में दुश्वारी हो या सांस की नालियाँ तंग हो जाएं, इन दोनों ही बीमारियों में अनानास का जूस पिया जाए तो ये काफ़ी अफादियत रखता है। फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, नमूनिया, इन सब का इलाज है। सर्दियों में बुखार और इसकी वजह से होने वाला जिस्म में दर्द, इन दोनों के ही इलाज के लिए अनानास का जूस इस्तेमाल किया जाए तो ये दोनों मसाइल ख़त्म हो सकते हैं। कहा जाता है कि रेड, ब्लू और पर्पल, इन 3 रंगों के फल जिस्म में एंटी वायरल और एंटी बैक्टीरियल साबित होते हैं। मसलन स्ट्रॉबेरीज़, क्रैनबेरीज़, ब्लूबेरीज़, अनार, ये तमाम फल ऐसे हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत मजबूत करते हैं। इन तमाम फलों में एक कंपाउंड एंथोसाइनिन पाया जाता है जो फलों में लाल, नीला और जामनी रंग पैदा करता है, और यही वो कंपाउंड है जो जिस्म में सेल्स के साथ जुड़े हुए बैक्टीरियाज और वायरसेस को मारने का काम करता है। इसीलिए वो तमाम फल जिनके अंदर एंथोसाइनिन पाया जाता है उनको अपनी खुराक का हिस्सा ज़रूर बनाएं। मसलन अनार, स्ट्रॉबेरीज़, ब्लैकबेरीज़, ब्लूबेरीज़, क्रैनबेरीज़, इसके अलावा अंगूर, ख़ास तौर पे काले अंगूर, लाल किशमिश, आलू बुखारा और चेरीज़, ये तमाम ऐसे फल हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा मजबूत करते हैं और हमें बैक्टीरियल और वायरल इश्यूज से बचाते हैं। इम्यूनिटी की अगर बात की जाए तो विटामिन सी हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी है। सर्दियों में ये विटामिन सी ऑरेंजेस और इससे मुंसलिक तमाम फलों के अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। माल्टा और इसकी फैमिली से मौजूद तमाम फ्रूट ही फ्लू के ख़िलाफ़ बेहतरीन हैं। इनमें विटामिन सी बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद होता है जो हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बहुत बढ़ाता है। एंटी वायरल है, इसीलिए किसी और से हमें ये फ्लू लग जाए इसकी भी पॉसिबिलिटी को कम करता है। अगर माल्टे या इस तरह के फल खट्टे ना हों तो इनको बीमारी के दौरान भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन अगर ये फल खट्टे हों तो फिर इनको अवॉइड करें। अदरवाइज सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, खांसी, इन तमाम मसाइल से बचने के लिए विटामिन सी से मुतल्लिक फ्रूट्स को अपनी खुराक में ज़रूर शामिल रखें। इसी फैमिली से लीमू भी ताल्लुक़ रखता है, इसीलिए नीम गर्म पानी में शहद के साथ अगर लीमू का इस्तेमाल किया जाए तो ये फ्लू की सूरत में बनने वाली बलगम से बचा सकता है। अगर फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या सर्दी का बुखार अभी तक आपको नहीं हुआ तो रोज़ एक केला खाना शुरू कर दें, ये सबसे बेहतरीन अमल होगा। केला सेहत के दिनों में अगर खाया जाए तो ये एंटी वायरल है, एंटी बैक्टीरियल है, हमें इन्फेक्शन से बचाता है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, जिस्म के अंदर मौजूद वाइट ब्लड सेल्स को तक़वियत देता है। इसके अलावा केलों के अंदर मैग्नीशियम, पोटाशियम, बायोटिन और विटामिन सी एक बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद होते हैं। केले के इस्तेमाल से हम बीमारियों से बच सकते हैं, लेकिन अगर आपको फ्लू हो चुका है तो केले का इस्तेमाल ना करें क्योंकि ये बलगम में इजाफा कर सकता है, इसकी तासीर ठंडी होती है। विटामिन सी की तरह केलों का इस्तेमाल भी अगर सेहत के दिनों में किया जाए तो ये होने वाली बीमारी से हमें बचा सकता है। सर्दियों में होने वाले मसाइल से बचने के लिए कोकोनट वाटर का इस्तेमाल भी बहुत बेहतरीन है, यानी नारियल का पानी। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं, विटामिन सी मौजूद होता है और दोनों ही जिस्म के दिफाई निज़ाम को मजबूत करते हैं, हमें वायरसेस से बचाते हैं, एंटी बैक्टीरियल है, इसीलिए बहुत सारे बैक्टीरियल इश्यूज से भी हमें बचा सकते हैं।
ख़ास तौर पर बुखार में अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत ही बेहतरीन है। ये डिहाइड्रेशन को ख़त्म करता है, मरीज़ के अंदर पानी की कमी को पूरा करता है। इसके साथ साथ ये बुखार की वजह से होने वाला सर दर्द और खांसी दोनों का ही इलाज है। अगर आपको फ्लू, नज़ला ज़ुकाम या बुखार हो चुका है तो फिर इसका इस्तेमाल शुरुआत में ना करें, क्योंकि इसकी भी तासीर सर्द है। लेकिन सेहत के दिनों में कोकोनट वाटर का इस्तेमाल आपको सर्दी में होने वाले बहुत सारे मसाइल से बचा सकता है। इसीलिए फ्लू, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, सीने की जकड़न और सर्दियों में होने वाली बीमारियों से बचने के लिए कोकोनट वाटर को अपनी खुराक का हिस्सा ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। शुक्रिया।